प्रिया जी, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं प्यार भरी शायरी। तो चलिए प्रिया जी, आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। कभी किसी से प्यार मत करना, कभी किसी से प्यार मत करना, हो जाए तो इनकार मत करना, हो जाए तो इनकार मत करना, चल सके तो चलना उसकी राहों में, चल सके तो चलना उसकी राहों में, वरना यूं ही किसी की जिंदगी खराब मत करना।